सूदन सीएनजी। ये करोला अल्टिस है 2009 की, AMT गाड़ी है, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन। ये 1,05,970 किलोमीटर गाड़ी चली है। ये गाड़ी मेरे पास टेस्टिंग के लिए आई थी। भैया नमस्कार। हाय सर। गाड़ी में सर आपको क्या इशू लग रहा था? हल्का मैंने थ्रॉटल बॉडी के बाद क्लीनिंग के बाद ऐसा लग रहा था कि थोड़ा उठने पे थोड़ा फास्ट नहीं उठ रही है, ऐसा मुझे लग रहा था इशू। मगर मैंने गाड़ी चेक किया, गाड़ी में कोई इशू नहीं है। गाड़ी का आपको अच्छा खासा ट्रायल मारा? हाँ अच्छा। एक्चुअली क्या है सर, ये ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है ना, ये उस वजह से लग रहा है, बाकी गाड़ी में कोई इशू नहीं है। अपन ने रिवर्स भी चढ़ा के देखा चढ़ान पे, परफेक्ट। और सीधी भी चढ़ा के देखा, कोई इशू नहीं है। ये ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में क्या होता है, जब अपन गाड़ी उठाने में लगते हैं ना, तो उसको थोड़ा पिकअप लेने के लिए वो लगता है थोड़ा सा टाइम। बाकी पिकअप वगैरह लैग वगैरह जरा भी नहीं हो रहा, गाड़ी एकदम परफेक्ट चल रही है। सर जो आप सोच के आए थे, आपको लगा सर्विस एकदम प्रॉपर दिया? हाँ प्रॉपर है वो तो, आपके हिसाब से प्रॉपर टेस्ट ड्राइव लेके आपने पूरा कंप्लीट पूरा अच्छे से टेस्ट ड्राइव दिया ना। गाइस हम लोग ऐसा ही है, कोई भी गाड़ी लेके आएंगे पूरा एकदम प्रॉपर टेस्ट ड्राइव वगैरह लेके देते। और जिस किसी भी भाई को सूदन सीएनजी में काम कराना है, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर कर सकते हैं 8169861081। मेरे जाके चैनल को आप सब्सक्राइब करें, अपने छोटे भाई को सपोर्ट करें। थैंक यू।